एक दिन हल्क और बंदर साथ में बैठकर खाना खा रहे थे। तभी हल्क की मां बोली, तुम दोनों बस खाते रहते हो, कोई काम वाम नहीं करते। यह सुनकर हल्क और बंदर नाराज हो गए। दोनों ने सोचा आज कुछ करके दिखाते हैं। फिर दोनों समुंदर में मछली पकड़ने चले गए। मछली पकड़ते पकड़ते बंदर गहरे पानी में डूबने लगा। बंदर डर गया और चिल्लाया। तभी हल्क ने तुरंत छलांग लगाई और बंदर को बचा लिया। बंदर बहुत खुश हुआ और हल्क को धन्यवाद कहा। फिर हल्क ने पूरी ताकत लगाकर एक बहुत बड़ी लाल रंग की मछली पकड़ी और दोनों उसे घर ले आए। जब हल्क की मां ने इतनी बड़ी मछली देखी तो बहुत खुश हो गई और बोली, शाबाश मेरे बेटे, आज तो तुमने सच में कमाल कर दिया। हल्क और बंदर मुस्कुराने लगे। ऐसी मजेदार कहानियों के लिए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।